अस्सलाम वालेकुम। अगर डोर बेल स्विच ऑन किए बगैर इस तरह की टिक टिक की आवाज़ देती है या फिर बारिश वगैरह हो जाए उसके बाद इस तरह की आवाज़ देना शुरू करती है, तो आज की वीडियो में मैं आपको तफसीलन इसके वजूहात और उसके हल के बारे में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है, ये जो सामने बिल लगी हुई है ये इलेक्ट्रॉनिक सर्किट वाली बिल है। अब इसकी जगह मैं इस तरह कॉइल वाली बिल जो है ये लगाऊंगा, तो आप देखें तो ये जो टिक टिक की आवाज़ है ये ख़त्म हो जाती है। ख़त्म क्यों होती है? जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है ये काफ़ी सेंसिटिव होता है। मामूली सा सिग्नल भी इसके पास अगर पहुंचता है तो ये इस तरह की टिक टिक की आवाज़ देना शुरू कर देते हैं। जबकि जो कॉइल वाली बिल होती है इसका सर्किट स्ट्रांग होता है और कॉइल में से जो है आराम से ये करंट नहीं गुज़रता, जिसकी वजह से ये इस तरह की सिचुएशन पैदा नहीं करता। ये देखें, ये मैं लगाता हूँ और पावर ऑन करके आपको चेक कराता हूँ, तो ये देखिए ये बिल्कुल स्मूथ है, कोई भी टिक टिक की आवाज़ नहीं आ रही। हालांकि मैंने बाकी कुछ भी नहीं किया, सिर्फ इसकी जगह ये वाली जो पुरानी घंटी है ये रिप्लेस की है। अब आप देख ले, इसको मैं दोबारा रिप्लेस करता हूँ उसी इलेक्ट्रॉनिक्स डोर बेल के साथ, तो ये फिर जो है टिक टिक की आवाज़ देना शुरू कर देती है। ये देखिए दोस्तों, ये जैसे ही मैं लगाता हूँ तो इसने आवाज़ देना शुरू कर दी है। तो मतलब वही सिग्नल पहुंच रहा है, लेकिन जो कॉइल वाली घंटी है वो नहीं बज रही और ये वाली जो घंटी है ये बज जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि सिग्नल पहुंचता क्यों है जबकि स्विच तो ऑफ है, कोई उसको प्रेस ही नहीं कर रहा। तो ये भी लास्ट में मैं आपको जाके बताऊंगा कि ये क्यों होता है इस तरह। अब मैं इस इलेक्ट्रॉनिक घंटी को परमानेंट लगा के तो आपको फिर जो पहले रीज़न है उसके बारे में बताता हूँ। चले दोस्तों, चलते हैं इसके स्विच की तरफ। ये देखें, ये इसका स्विच लगा हुआ है और इस स्विच पे अगर आप गौर से देखें तो इसमें ये इंडिकेटर भी लगा हुआ है। इस बेल स्विच को अब मैं रिप्लेस करूँगा इस तरह के स्विच के साथ जिसमें कोई भी लाइट वगैरह नहीं है। सिंपल स्विच है और लाइट, कोई इंडिकेटर इसमें नहीं लगा हुआ। और ये पुराने वाले में इंडिकेटर है और इसी इंडिकेटर की वजह से ये सिग्नल जाके इस इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो बेल है इसके सर्किट को सिग्नल जाता है और ये टिक टिक की आवाज़ देती है। ये अगर आप गौर से देखें तो ये इंडिकेटर लाइट में एक रेजिस्टर लगा होता है, ये दोनों टर्मिनल पे लगा होता है और इसी के थ्रू जो है ये हल्का सा सिग्नल उस बेल के लिए काफ़ी होता है, जिसकी वजह से ये सिग्नल वहाँ पहुँचता है और वो हल्की हल्की टिक टिक की आवाज़ देना शुरू कर देती है। जैसे ही मैं इस स्विच को रिप्लेस करूँगा तो ये जो टिक टिक की आवाज़ है ये ख़त्म हो जाएगी। दूसरा जो मेन रीज़न है वो, अगर आपका जो इलेक्ट्रिक बिल का सर्किट डायग्राम है उसको अगर आपने गलत तरीके से बनाया है, मतलब पॉजिटिव स्विच के थ्रू कंट्रोल नहीं होता, आपने डायरेक्ट जो है पॉजिटिव पावर दी है बिल को और नेगेटिव आपके स्विच के थ्रू कंट्रोल होता है, तो तब भी इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। लिहाजा आप हमेशा कोशिश करें कि बिल का जो सर्किट है वो आप पॉजिटिव को कंट्रोल करें स्विच के थ्रू और नेगेटिव आप बिल को डायरेक्ट दिया करें, जैसे कि इस डायग्राम में आपको नज़र आ रहा है। पॉजिटिव लीड को स्विच के थ्रू कंट्रोल करने से यही फ़ायदा होता है कि जो बारीक सिग्नल होते हैं, जो लीक सिग्नल होते हैं, वो बिल तक नहीं पहुंचते और इस तरह की सिचुएशन जो है वो पैदा नहीं होती। या फिर इलेक्ट्रॉनिक सर्किट वाले जो बिल होते हैं उसकी जगह अगर आप कॉइल वाली बिल, जो पुराने डिज़ाइन के बिल होते हैं, वो इस्तेमाल करते हैं तो तब भी जो है इस तरह के जो मसले हैं वो पैदा नहीं होते, क्योंकि कॉइल के लिए बारीक सा सिग्नल जो है ये काफ़ी नहीं होता और वो घंटी बजती नहीं। जबकि इलेक्ट्रॉनिक सर्किट वाले जो बिल होते हैं वो मामूली से जो सिग्नल है वो भी उसके लिए काफ़ी होते हैं और टिक टिक की आवाज़ वहाँ से आना शुरू हो जाती है। अब दोस्तों, इस स्विच को लगाने के बाद मैं आपको उसी इलेक्ट्रॉनिक्स बिल को चेक करा के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने पावर ऑन की है, लाइट नहीं है, तो यूपीएस की मदद से मैं इसको चेक करा के दिखाता हूँ। तो देखें, बिल्कुल ये अभी स्मूथ है, कोई भी इसमें जो है वो आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दे। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।